Hello, my dear mothers. Welcome back to my channel, Rocking Abir and Mom. So, today's video is on home remedies, and now I am going to show you how to make homemade cough syrup. जी हाँ, homemade cough syrup. It is very healthy, it is very good for your kids, especially in winter season. Let's start the process. So here are the ingredients. तुलसी leaf, तुलसी के पत्ते लिए हैं मैंने कुछ, then honey, then cloves, that means लौंग, मैंने यहाँ 2 लौंग के टुकड़े लिए हैं और यहाँ है एक ब्लैक पेपर, काली मिर्च और उसके साथ है ग्रेटेड जिंजर. So let's start the process. First of all, I'll crush the लौंग एंड ब्लैक पेपर और लौंग को मैं अच्छी तरीके से क्रश करूँगी. उसके बाद मैं ले लूँगी तुलसी के पत्ते और ग्रेटेड जिंजर और उन सब को अच्छी तरीके से मैं पीसूँगी. नाउ टेक अ कढ़ाई, एक कढ़ाई में ले लूँगी एंड उस पर मैं थोड़ा सा पानी ले लूँगी और साथ ही में जो मिक्सचर को मैंने अच्छी तरीके से पीसा था उस मिक्सचर को मैं डालूँगी. पानी के साथ उसको मिलाकर मैं गैस में उसको अच्छी तरीके से बॉईल करूँगी और जब पानी में उबाल आना स्टार्ट हो जाएगा तब मैं गैस ऑफ कर दूँगी. उसके बाद मैं उसको थोड़ा सा ठंडा करूँगी. ठंडा करने के बाद मैं छलनी से उन्हें अच्छी तरीके से उसकी जो जूस निकली हुई है उसको अच्छी तरीके से सेपरेट करूँगी. बट छलनी में जो रह गया है उन्हें आप प्लीज़ मत फेंकना, उन्हें आप खा जाइए या फिर अगर आपके बच्चों को पसंद है खाना तो आप उन्हें खिला दीजिए, वो भी फ़ायदेमंद है. So now I am adding honey in this liquid and mix properly. So this homemade cough syrup is ready. ये वॉर्म है, जब भी बच्चे को आप पिलाओगे तब आप वॉर्म ही पिलाना. और यहाँ मैंने 2 to 3 स्पून कफ सिरप बनाया है एंड अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में कफ सिरप अगर आप स्टोर करके रखना चाहते हो बना के तो आप एक कंटेनर ले लो, एक एयर टाइट कंटेनर विच शुड बी क्लीन एंड ड्राई. उस पर आप स्टोर कर सकते हो इस तरीके से और उसके बाद आप फ्रिज में उसको स्टोर करके रखो. ज़्यादा से ज़्यादा 1 हफ्ता तक रखो, उससे ज़्यादा आप मत रखो. 1 हफ्ते के लिए किसी कंटेनर में आप स्टोर करके रख सकते हो. बट जब आप अपने बच्चे को पिलाओगे तब उन्हें थोड़ा सा गर्म करके ही पिलाना. ठंडा कफ सिरप बिल्कुल मत पिलाइए. सो मदर्स, दिस इज़ द रेसिपी ऑफ होम मेड कफ सिरप. आई होप कि आपको अच्छा लगा ये वीडियो. इफ़ यू लाइक दिस वीडियो देन प्लीज़ like my video, subscribe my channel and don't forget to hit the bell notification icon. So thank you, bye bye.